नमस्ते, मैं सोहनशिव चौहान पुनः आपके लिए उपस्थित हूँ। कोरोना के बारे में सबको पता ही है और उसकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए जो दवा भारत शासन द्वारा निर्धारित है उसका नाम है आर्सेनिक एल्बम 30। यह दवा होम्योपैथी दवाखानों या होम्योपैथी की दुकानों पर मिल जाती है। यहाँ से आपको ख़रीदना है। एक शीशी में 30 नंबर की गोलियाँ होती हैं, उन्हें कहेंगे तो 30 नंबर की एक गोली बना कर देंगे। ये 4-4 गोली आपको बिना कुछ खाए पिए हुए सवेरे सवेरे देना है। ये दवा छोटे से छोटे बच्चे से लगाकर बड़े से बड़े बच्चे को दी जा सकती है। केवल दूध पीने वाले बच्चों को देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उनकी माताजी अगर वो दवा ले लेंगी तो वो कारगर होगी। यह वीडियो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि अभी मैंने कई लोगों से पूछा कि आपने आर्सेनिक एल्बम ली है, तो उन्हें इसका नाम तक पता नहीं था। तो मैं चाहता हूँ कि सबको पता चले कि कोरोना से बचने के लिए होम्योपैथी आयुष विभाग ने आर्सेनिक एल्बम 30 इसको रिकमेंड किया है, अनुशंसित किया है। तो मुझे आशा है आप सभी लोग इसका उपयोग करेंगे। और मैंने फेसबुक पर भी ये डाला है कि जिन जिन लोगों ने ली है दवा तो उनको लाभ हुआ है, और अगर किसी को यह रोग नहीं हुआ है या हुआ है उसके बारे में बताएं। तो मैं आपसे आज्ञा लेना चाहूँगा। सोहनशिव चौहान जल्द ही आपके लिए पुनः किसी नए विषय के साथ उपस्थित होऊंगा। होम्योपैथी की सेवा सर्वोपरि सेवा मानकर आप लोगों से विदा चाहता हूँ। धन्यवाद। नमस्ते। जय हिंद।